तंजील कितने का पहले दे दिए? अच्छा ये तो किस आप बताएं। अब आप ही मंजूर साहब दे रहे हैं। हाँ तो मतलब जिसका कहेंगे आपने। हाँ चले बारी बारी। ये किसकी? फुटबॉल कैप्टन को तो ट्रॉफी आपने दी नहीं है। फुटबॉल कैप्टन अच्छा क्रिकेट वाली टीम जनाब अब्दुल रहमान, सुहेल जट, तैमूर, ताहिर गफूर, शाहिद, फरहान, गुलाम यासीन, अमजद, रेहान और शकलैन, ये सभी बारी बारी तशरीफ लाइए भैया। फुटबॉल टीम के खिलाड़ी इसमें प्रिंसिपल साहब कौन से? अच्छा फुटबॉल टीम का पहले कैप्टन वो ट्रॉफी लेंगे फुटबॉल टीम की प्रिंसिपल साहब से। थर्ड ईयर में से। और मेडल के लिए अब आएंगे उस्मान, इकराम शाह, शफीक, अमजद, शाकिर, परवेज, तारिक, नाजिम, उमर, आजम और तंजील, ये फुटबॉल मैच के खिलाड़ी। ये क्या है? आवाज नहीं है। नहीं आऊं? कौन है? ये ऊपर से मैं देख रहा हूँ। ये जो बैठा है बिना ख्याल से ये हो गई। लेकिन अब हाँ आ जाए सर, आप इधर आ जाए। हाँ ठीक है, हुक्म करें। वो बज़्म-ए अदब जो तकरीर मुकाबले होते हैं। हाँ कामरान कैसर ये इनकी बज़्म-ए अदब में आला कारकर्दगी पे और नात भी आज इन्होंने पढ़ी थी, नात पेश की थी। इसके अलावा तकरीरी मुकाबला जात जो उसमें हुए थे, उसमें 3 उर्दू की पोजीशन, इसमें पहली और तीसरी पोजीशन गुलाम हुसैन सेकंड ईयर में से, और दूसरा इनाम मोहम्मद इरफान फर्स्ट ईयर में से, और पहली पोजीशन हासिल की थी अब्दुल रहमान थर्ड ईयर में से। इंग्लिश स्पीच में एक इनाम है मोहम्मद शकलैन फर्स्ट ईयर। हाँ एक ही वो था उसमें
मुकाबले में शिरकत करने वाले। इसके अलावा सर अच्छा, हाँ इसमें पहले हाँ सर पहला हमारे साथी दोस्त इन्होंने मतलब इनाम हासिल किए हैं। इसमें तीसरी पोजीशन है मोहम्मद रजाक। दूसरी पोजीशन मोहम्मद रजाक की जगह पे सदीक साहब ले रहे हैं जनाब। ये इसमें दूसरी पोजीशन इमरान तूर साहब और पहली पोजीशन जाहिद शरीफ। ये जोड़ में थे ऐसे, ठीक है। इसके अलावा हाँ ये शहबाज साहब के लिए जिन्होंने बड़े अच्छे तरीके से इसको मुनज़्ज़म तौर पर सपोर्ट्स कराई, उनके लिए खसूसी नाम ये प्रिंसिपल साहब देंगे जनाब। ये शफीक साहब के लिए आप किसी और को हाँ हामिद साहब लेंगे। शफीक साहब बज़्म अदब के इंचार्ज हैं। हर जुमे वाले दिन वो बहुत अच्छे तरीके से आला तरीके से तो ये ले रहे हैं। तो कोई गल नहीं ये तो वैसे बांटने वाली बात है। मुआविन सपोर्ट्स जी, ये कौन? हाँ नहीं हकीकत में हाँ एक अब प्रिंसिपल साहब के लिए जिनकी खास मेहरबानी से ये अभी भी ट्रॉफियां बच रही हैं। ये सर अच्छा ठीक है। अच्छा एक मिनट, ये आखिर में प्रिंसिपल साहब से गुजारिश करूंगा। हाँ ये इकराम हाँ अच्छा इकराम एक उसको भी वो भी चलो फिर इस तरह के सारे चलो ठीक आपको फिर बाद में देंगे। अब मैं आखिर में प्रिंसिपल साहब से गुजारिश करूंगा कि वो तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात से नवाजें और इसके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे कॉलेज के अजीज और होनहार तलबा, स्पोर्ट्स के अंदर और खेलों के अंदर आपने जिस जोशो खरोश का मुजाहरा किया है बहुत ही काबिल तारीफ है। और जिन्होंने पोजीशनें हासिल की हैं, तमाम तक जो इवेंट्स हुए हैं, मुकाबला जात हुए हैं, इनमें फर्स्ट पोजीशन सेकंड पोजीशन जिन्होंने हासिल की है उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और एक ज़रूरी बात जो आपसे कहनी है वो ये है कि जिस तरह से आपने स्पोर्ट्स के अंदर, खेलों के अंदर जोशो खरोश का मुजाहरा किया है, इसी तरह से तालीम के मैदान में भी
पढ़ाई के अंदर भी जोश खरोश का मुजाहरा करें, मेहनत करें। इम्तहानात आपके करीब हैं और मैं देख रहा हूँ कि क्लासेज अभी हमने ऑफ नहीं की, क्लासेज हमने ख़त्म नहीं की, लेकिन क्लासेज के अंदर आपकी हाजिरी जो है वो ना होने के बराबर होती है। तो इससे ज़ाहिर होता है कि आपकी दिलचस्पी ऐसा ऐसा ख़त्म होती जा रही है। ऐसा ना हो कि ये चीज़ जो है आपको इम्तहानात में यानी अच्छी कारकर्दगी से रोक ले। आप जब तक हम ऐलान नहीं करते सेकेंड ईयर और फर्स्ट ईयर की सेकेंड ईयर की क्लासेज जो हैं ये 30 अप्रैल तक हैं, तो ये मेहरबानी फरमाकर अपनी क्लासेज के अंदर भरपूर अंदाज में हाजिर हों ताकि हमारे कॉलेज का रिज़ल्ट बेहतर हो सके। इसी तरह से फोर्थ ईयर की क्लासेज जो हैं वो 31 मार्च तक जारी रहेंगी, तो उनसे भी गुजारिश ये है कि वो अपनी अपनी क्लासेस में हाजिर हों ताकि उनका रिज़ल्ट जो है वो क्लासेस का बेहतर हो सके। क्लासेस का या कॉलेज का रिज़ल्ट जब बेहतर आएगा तो जाहिर है आपका रिज़ल्ट भी बेहतर होगा। ऐसा ना हो कि आप इम्तहान में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा ना कर सकें। यानी सिर्फ पास होना ही काफ़ी नहीं होता इम्तहान के अंदर, बल्कि अच्छे से अच्छे नंबर लेना जो है वो आपके सामने होना चाहिए, क्योंकि कंपटीशन का दौर है और हर जगह आपको कम्पीट करना पड़ेगा मेरिट के हवाले से। जहाँ भी जाएंगे आपके नंबर जो हैं आपके काम आएंगे। तो एक दफ़ा फिर वो तमाम तलबा जिन्होंने इनामात हासिल किए हैं उनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और इसके साथ ही